कभी आप लोगों ने सोचा कि लगातार चाइना पाकिस्तान को इतने सारे हथियार दे रहा है, यहाँ तक कि J-17 फाइटर जेट पाकिस्तान के साथ मिलकर बनाया है, J-20 देने वाला है जो 5th जनरेशन का फाइटर जेट है, हाइपरसोनिक मिसाइल देने वाला है, DF-17 जिसको कहा जाता है। ऐसी मिसाइलें जब पाकिस्तान के पास पहुंच जाएंगी जिनका रेंज 2500 किलोमीटर है, तो भारत के S-400 के कैपेबिलिटीज को चैलेंज करेंगी। जब कोई 5 माक की स्पीड से मिसाइल इंडिया को हिट करने आएगी तो उस टाइम पे असली टेस्ट होगा S-400 का। इसके अलावा HQ-9 एयर डिफेंस सिस्टम पाकिस्तान को चाइना ने दिया, तो इंडिया ताइवान को क्यों नहीं दे रहा? ताइवान को ब्रह्मोस मिसाइल दे दो, ताइवान को आकाश एयर डिफेंस सिस्टम दे दो, ताइवान को परले मिसाइल दे दो। इतनी सारी मिसाइलें पकड़ा देनी चाहिए ताइवान को कि चाइना की नींद उड़ जाए। ये जो होता है ना कि नहीं जी हम तो किताबों में जो लिख गई बातें वही मानेंगे और हम नियम को तोड़ेंगे नहीं, ये सब कुछ नहीं होता। नेशनल सिक्योरिटी में सब कुछ जाएगा। जब वो पाकिस्तान को इतना ज्यादा हथियार दे सकते हैं तो हम ताइवान को क्यों नहीं दे सकते?